बोलो भाई, अब कहाँ? अपन किधर था मालूम नहीं, अपन को बस कान मार ली थी। उस पे लिखा है कि जंग का वक्त आ गया। वो हिरोशिमा नागासाकी जंग की तैयारी करके बैठे हैं और दुश्मन के बारे में पता ही नहीं आपको। लाइफ हराम हो गई थी सरदार जी, जैसे बाप की होने वाली है। बोले दो गेम ओवर। What the hell is going on, Colonel Luthra? कबीर इसको रोकना। कबीर is our best. इससे पहले वो कुछ और करे कि कोई तो होगा जो कबीर तक पहुंच सके। कबीर को मुझसे ज्यादा कोई नहीं पहचानता। उसका अगला कदम क्या होगा? I understand. कल टीम कौन लीड कर रहा है? आपको क्या लगता है? क्या रिमेंबर व्हाट आई टॉट यू खालिद? मौका मिला तो गोली चला देना। सोचना मत। मैं नहीं सोचूंगा। आप किसी और तक पहुंचे, उससे पहले मैं आप तक पहुंचूंगा। मेरे रास्ते से हट जा। जो सीखा है आपसे सीखा है। गद्दारी तो आपने सिखाई ही नहीं। It's game over. खालिद कभी मेरा स्टूडेंट हुआ करता था। अब शायद उसे लगता है कि अपने टीचर से आगे निकल गया। कहना अभी आज साले बहुत हो गया तेरा, बहुत छुपाई तू, बहुत छुप लिया तू बेटा। यार अच्छा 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 तेरा खोपड़ी के आर पार ना घुसे जाए गोली में। रुक जा मैं एक ड्रिंक मार लूं पहले। रुक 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 ना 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 बहुत तो क्या तुम्हारा, अभी तुम्हारे दिमाग के जैसा आर पार गोली मारेगा मैं तेरे। अभी ना पिक कर बॉय, पिक मी बॉय, बॉय पिक मी, पिक मी। मुंह दिखा, नहीं मुंह दिखा, मुख दर्शन करो। आओ आओ दर्शन दे भाई। आगे आजा आजा आजा। तीन बहुत बहुत जोश में आया था ना, बहुत मारपीट करेगा। तेरा दोस्त किधर? इसका टीम में चल रहा है। किधर है तेरा? तुम उसको बुला, उसको बुला, उसको बुला, उसको बुला, बुला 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 बुला। ऐसा खोपड़ी में डालूंगा ना आम का गोली, 10 दिन तक भागेगा गोली आम का। आजा आजा इधर इधर आजा। तू निकल, तेरा दोस्त किधर है? तेरा दोस्त कौन से खड्डे में घुस के बैठा, उसको बाहर निकाल। तेरा दोस्त कौन से खड्डे में घुसा, उसको बाहर निकाल। निकाल निकाल निकाल, तेरे दोस्त को बाहर निकाल। आजा आजा, डर मत, नहीं कुछ नहीं होगा। ये रहा। हाय हाय, रिवाइव हो जाएगा अभी तो मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। देखो जिन लोग भी आपके सामने खड़े हो, ज्यादा कुछ नहीं होता। ऐसे चिमटी लगती, मच्छर काटता, ऐसा फीलिंग आता है। ज्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं, ऐसा लगे मच्छर ने काटे, ठीक है। उसके अलावा कोई सीन नहीं, बस मच्छर काटने से मजा आएगा, ठीक है। दैट्स इट। इतनी हिम्मत। एनीवे ये दोनों साइड से उंगली करते हैं।
जब से लड़ रहा था मैं इन लोग से, पीछे वाला उगल के 14 मारा पीछे से। यार उन लोग बस रिवाइव खेलेंगे अब यार, यही दिमाग खराब होता है मेरा इसी में पबजी में यार। ये स्क्वाड वाले होते हैं ना यार, इन लोग पबजी नहीं खेलते यार, रिवाइव खेलते रहते इन लोग यार। इन लोग को से अलग गेम मोड देना चाहिए, रिवाइव गेम मोड, बहुत अच्छा रिवाइव करते हैं इन लोग। तुम लोग कहीं नहीं जा पाओगे, तुम लोग loves you, keep Oli को shout out Gadu भाई। केपी ओली को सर्कल भाई, या सर्कल के बाहर मरेगा साला, देखो सर्कल के बाहर मरने को तैयार है लौटा। खाया, देखा, गया, मार दिया उसको। वेरी गुड, क्या नाम है, सीमलेस, वेरी गुड मैन। He could get pro hey। ओ भैया कहां से? ये पक्का वो जो लेटा हुआ है किधर भी, आई कैन फील, दोनों बंदा दिख नहीं रहा है। भाई वो तो लेट के पक्का मारा मेरे को से। भाई मेरी एक्सपी देख रहे हो, मेरी एक्सपी देख रहे हो, मेरी एक्सपी क्या है ये? ओके ओके ओके, पता नहीं M249। अबे यार ये देखो लेटा हुआ था भिखारी, पक्का लेटा हुआ था, सब लेट जाते हैं, एक बंदा नहीं दिखते रहा कहीं मेरे को, सब लेट के खेलता है इधर उधर। हाँ ये देखो, हाँ आओ झुंड में आओ, झुंड में आओ सालो, झुंड में आओ तुम लोग भी। ये देखो इसका आधा टीम लेटा हुआ है, देखो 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 आधा टीम तो लेटा हुआ है इधर उधर खड्डे मिट्टे में, जिसको देखो लेटा है, जिसको देखो लेटा है। अबे हैकर ही है, व्हाट? अबे हैकर है, ये देखो स्पीड देखो इसका, साला मरा तो मरा हैकर से मरा। हैकर है ये, जाए 8.9 के, बस 1100 मैक्स थी। और अबे स्पीड देखो इसका, अबे हैकर है भाई तो, हैकर। और उसके ना दोनों टीममेट देखो, ठीक है, इसके आप बाकी दो टीममेट देखो, बेशरम, अति बेशरम। मेरे को हैकर को देखने का है, जा रहे दीवार के आर पार गोली मार, दीवार के आर पार, बहुत मजा आएगा। मार दीवार के आर पार मारा तो गोली दीवार के आर पार लगना मांगता वो। अबे गोली फटा जाके बे, तो वो क्या 2-3 बंदा किधर के बैठा है। इसका एड देखो, उसका एड देखो, स्नैप हुआ है उसका। थ्रू देख रहा है, एग्जैक्ट थ्रू देख रहा है, उसको पता है मतलब उधर। अरे जाओ घुस के मारो, कौन रश कर रहा है?